व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो सब लोग। तो गाइस आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं कलर चेंजिंग अलार्म क्लॉक को। तो गाइस ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाली है, तो गाइस एंड तक देखना। और गाइस ये मेरी नई चैनल पे ये पहला वीडियो है, तो गाइस प्लीज़ सपोर्ट करना पहले ही दिन और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी देखे। तो गाइस चलिए गाइस यहाँ पे पहले तो अनबॉक्सिंग कर लेते हैं बिना किसी देरी के। तो यहाँ पे देख सकते हो मैं यहाँ पे अलार्म क्लॉक मैंने निकाल ली है और गाइस उसके ऊपर से ये जो रैपर है वो सारा निकाल देते हैं देख के। और यहाँ पे देखते हैं क्या है। चलो हमारे कुछ काम का नहीं, हमें तो पता ही है, तो चलो अंदर रख देते हैं। अभी इस ठेल को भी अंदर रख देते हैं बॉक्स के अंदर और अपनी अलार्म क्लॉक को बाहर निकाल देते हैं। तो चलिए गाइस ये है हमारी अलार्म क्लॉक। तो ये अलार्म डिजिटल क्लॉक को तो पहले हमें सेल फिल करना होगा, तो पहले हम सेल ला देते हैं और यहाँ पे देखते हैं कहाँ से फिल करना है। तो यहाँ पे मिल गई हमें जगह और यहाँ से फिल करना है तीनों सेल को। तो यहाँ पे सेल आ चुके हैं हमारे और गाइस यहाँ पे तीन सेल को हम फिल करेंगे। और यहाँ पे पहला गया, दूसरा फिल कर दिया और यहाँ पे तीसरा भी हो चुका है। ठीक है गाइस, अभी फटाफट से यहाँ पे इसको बंद कर लेते हैं और सारा सेटिंग वेटिंग कर लेते हैं सब कुछ, फिर आपको दिखाते हैं। तो गाइस यहाँ पे मेरा सेटिंग जो है ना ठीक से नहीं है, तो मैं सेटिंग हो जाएगा फिर आपको वापस से सिलेक्ट करके दिखा दूँगा। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा सेटिंग हो चुका है। तो अभी हम यहाँ पे लाइटिंग होती है वो सब आपको दिखाने वाले हैं जो कि हम नाइट में देखते हैं। चलिए गाइस, और यहाँ पे देख सकते हो कि नाइट में हमारा डिजिटल क्लॉक ऐसा दिखता है लाइट के साथ। तो गाइस यहाँ पे देख ही सकते हो कैसा दिखता है। तो गाइस वीडियो पसंद आया तो गाइस प्लीज़ यार लाइक कर देना, सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पे सेट कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना और कमेंट करना कि वीडियो कैसी लगी। चलिए गाइस मिलते हैं।